फ्रेंड्स देखो ये गोटे सीलिंग फैन अच्छी आर देखो आग फल्ट देखो कौन है मुझे जो फास्ट सीरीज रे सप्लाई दौचे देखो फ्रेंड्स फैन केमती बाडे हो तो आपण जानी सारे जे आर फल्ट कौन तो चलतु आपको आम आज रिपेयर करवा तो प्राय मु भावुँ यार बेरिंग फल्ट होता चलतु ए बेरिंग को खोलिकी आपन देखेबी एवं बेरिंग को केमिति साइज रे बसई पारिबे एवं कौन कले बेरिंग आपणकर बहुत दिन जाए रहिबो तो से विषय रे आपन मु कहबी वीडियो को कंप्लीट देखंतु जदि आपन वीडियो नुआ थे तो वीडियो को लाइक निश्चय करिवे तो फास्ट मु को खोली दउची आ जतବେଳେ खोलिबे आर कनेक्शन सब को मन रखिबे जो थे कैपेसिटर एवं कोटा कॉमन पॉइंट था एवं जदि आपन खोलुछंदी फैन आपन को फिटिंग करि आसुने तो आपन खोलला बेले एमती गोटे मार्क दे दियंतु गार दे दियंतु जहाँ फल कि आपन को फिटिंग कला बेलू सुविधा हो देखो फ्रेंड्स आपन को इलेक्ट्रिकल ले जेतिकी भी मु जानची मु आपन को सब किछि जणिया को चेष्टा करी तो वीडियो सहित आपन कंप्लीट रुहंतु एवं वीडियो को कंप्लीट देखंतु ताको खोलिबे केमिति आको एमती उल्टा पटिया बाडै देले ये खोली जीवो तो मु आको तळे बाडै की देखौ देखो फ्रेंड्स ये गोटे पट खोली गला एडी फ्रेंड्स देखो यार साफ्ट खाई तो फ्रेंड्स देखो एडी आर ये साफ्ट खाई जाई टोटल ता ऊपर पट्टा को खोल दो ऊपर बेरिंग जाइए देखो फ्रेंड्स ऊपर बेरिंग जाइए एवं ए साफ्ट मध्य टोटल डैमेज हो जाइए तो ये साफ्ट को जहाँ भी नुआ पकड़ पड़ो कहीं जदि ये साफ्ट अल्प खाई था तो आधे आम दाग देकी बसई पारे तो ये बेरिंग को फास्ट मुझे खोल दूसरी कूलर साहाय्य एवं फैन कॉइल को मध्य बार्निश करदेवी एवं आपण ये दीटा को बेरिंग जाइए देखो ये बेरिंग आमर बहुत जाम अच्छी तो ये बेरिंग की चाहिए आप सफा करेंगे अन्य एक वीडियो रे बेरिंग केमी सफा है पूरा क्लीयर हो बेरिंग रे आपको देखेबी तो बेरिंग को केमी खोलिबे देखंतु देखंतु बेरिंग पुलर लगे कि आपण एमती ताको बहुत सहज रे खोली परिबे जदि आपण पारे पुलर भी नहीं तो आको ए पछपटुआ गोटे सरू रड देकी कणा बाटे बाड़ेले ये मध्य बाहरी आसो तो से बागिया रिस्क थाए कहीं आपणकर कॉइल रे भी बाज जाई पारे कॉइल रे बाजिला माने कॉइल नष्ट देखो फ्रेंड्स आमर मेन ए जो साफ्ट खाइबारु तो देखो ये जो कोर देखो ए कोर आमर ए साइड भल अच्छी ए साइड देखो केमी रोटर सहित रांपी देख पार फ्रेंड्स मुझे रोटर को देखा देखो रोटर ए साइड कलर अच्छी देखो किंतु ए साइड रे केमती रांपी देखो तो रोटर ही आदरे बाडे हो तो एथरे आमर बेरिंग एवं साफ्ट चेंज करदे ये हो तो ये साफ्ट को आम लेज मशीन साहाय्य चेंज करा तो ए कॉइल को ए जो सॉरी बेरिंग को मु चेष्टा करी सफा करिया को कहीं ना ना अधिका पैसा खर्च हो जदि नहला आम नुआ बेरिंग पकेबा तो फ्रेंड्स देखो ये थिला हमर पुराना साफ्ट देखो आर ए अगटा खाई जाइतला तो खराब हो जाइतला ए अगटा देखो मुझे आधे नुआ साफ्ट लेथ मशीन रे लगा नहीं आसছে तापर आको आम ए फिटिंग करिया पूर्व आर बेरिंग खराब था मुझे कहूली तो आर बेरिंग को आम चेंज करिया तो बेरिंग को चेंज करिया को आपन को एक नंबर पुलर ना पड़ो ना ना आपको एक नंबर बेरिंग की केमी खोला है मुझे जो मोहम्मदी साहाय्य तो ये पुलर आप मार्केट 100 टका भर मिल देखो बेरिंग केमी खराब है भीतर केते जंग ही जो सॉरी लुहा गुंड देखो केते बाहर तो भीतर भल कि सफा करेंगे बेरिंग नहीं तो नुआ बेरिंग पकड़ा बेले आपण को बेरिंग को खोलीदेवे
है। तो बेरिंग को खोलिकी तार लक टी फिटाई देवे। कारण नुआ बेरिंग जो आसे तादरे देखो ग्रीस ये जस्ट टिके भी अच्छे माने ये किसी दिन पर ये बेरिंग आम पुणी खराब हो तेणुक आम खोलिकी तादरे आउ टे ग्रीस मुझे देदेवी ये। देखो फ्रेंड्स केते ग्रीस लगे देखो तादे ग्रीस दे सारा पर ए लक को तार पुणी देदेवे। तो ये देखो मुझे बेरिंग रे लक खोलिकी ग्रीस दे दीजिए। तो आपको फिटिंग करेंगे आपको डायरेक्ट आधे बाड़ेदेवे। तो आधे आपको लगेवाई गोटे सूक्ष्म उपाय आपको कहूँ देखो। तो जिते बड़े भी आप बेरिंग लगे नुआ बेरिंग तो नुआ साफ्ट उपरे टिके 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 एंडी पंचिंग करदेवे जहाँ द्वारा कि आपण बेरिंगटा पूरा फिक्स हो। फ्रेंड्स देखो कौन सी भी आदि मुझे आप नुचा छुपा किसी कहूनी जहाँ भी मु निजे काम करे एवं कामर एक्सपीरियंस जोटा भी भल काम होए तो आपन को मु सही जिनस ही कहूँ कौन सी भी आदि भूल ना आप निजे गोटाए थर भी कर देखो जदि आपंकर जिनस भल ना हम ताल मत कहे जस्ट टिके करेंगे कहीं आप बेरिंग ना जीवन देखो ताकू मुझे दाग करदेली। तापर ए बेरिंग को बसैया ये बेरिंग बसला तो तापर कौन करेंगे ना गोटे पुराना बेरिंग रखिथे से 2 नंबर देखो ये गोटे पुराना बेरिंग अच्छे। तापर गोटे पाइप ने देखो गोटे जीआई पाइप ने तो ये पाइप साहाय्य आपन ताको बाड़ेबे। देखो आम बेरिंग बहुत सहज पूरा बसीगला। तो पछ बाड़े आवश्यकता ना जदि बाड़े भी चलो पछ स्प्रिंग देदेवे। तापर बेरिंग को रख के देखो पछ बेरिंग भी पड़ेगा आमर। तो ये आम आपको बहुत सहज फिटिंग कर तादे खपेदेवे। तापर तार रोटर टाक कनेक्शन करेंगे। तो रोटर ये ऊपर अच्छी तो मुझे डायरेक्ट आधे तार को पूरे दूसरी। तापर भी आपंकर बेरिंग जब ठीक से जाऊ नहीं फैन पड़ना तो ऊपर रखिए बेरिंग को मार्तुल साहाय्य अल्प बाड़े आपंकर ये पलैब। तो देखो फ्रेंड्स एबे हमर ये पूरा क्लियर है बसीगला। तो एबे आम या फिटिंग करिया। फ्रेंड्स आमर ये एबे फैन पूरा ओके हो गला। तो आधे एबे आमे कापा हीटर को कनेक्शन करिबा एवं चेक करिबा। तो कापा हीटर को मुझे चेक कर दिए ये हमर ठीक अछि कि ये ठीक अछि कापा हीटर। तापर तार कनेक्शन आप मन रखिए। तो एससीसी कंपानी जो फैन थाए तादे नालीटा आम सदाबे कमन रे थाए।
उषा फुषारे हलदिया आसो कमन तथापि ता पूर्व आपड़ जब चेक करदे तार कौटा कमन तो से गुटाक आपड़ आहरी क्लीयर हो सदा बेले आपड़ चेक करके फैन को फिटिंग करूँ। देखो फ्रेंड्स आम फैन ए ओके चलला कौन भी साउंड ना आप देखुले केड़े जोर आप फैन साउंड होता एवं एबे पूरा क्लियर। तो फ्रेंड्स आशा करुँच केमिति बेरिंग चेंज है शाफ्ट चेंज है कौन प्रोब्लेम कौन खराब है केमिति जानवे तो ये वीडियो रे आपको बहुत किसी शिखा मिलता। तो फ्रेंड्स आशा करुँच आपको भल लगी वीडियो गोटे लाइक करेंगे और चैनल के जब प्रथम थर थे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। तो फ्रेंड्स पुणी देखा नेक्स्ट।